चतरा ले चतरा ले। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम अगेन एक खूबसूरत लाग के साथ। मैं हूँ ज़ीशान अहमद। दोस्तों, फिर के दिन से लगातार बारिश हो रही है। नहायत ही खूबसूरत मौसम है बटखेला मलाकंड में। आप दोस्त देख रहे हैं कि बैक साइड पे जो पहाड़ी है खूबसूरत बर्फ़बारी हुई है उस पर, और इस साइड पे अगर आप दोस्त सवात के पहाड़ों को अगर देख ले तो बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी हुई है। बारिश भी हुई है और बर्फ़बारी भी बहुत ज़्यादा हुई है। तो इस व्लॉग में आप दोस्तों के साथ बटखेला का ये खूबसूरत व्यू शेयर करते हैं। तो मेरे साथ रहिए और एंजॉय कीजिए इस खूबसूरत व्लॉग को। निहायत ही प्यारा मौसम है। ऐसे मौसम जो है बटखेला में आते रहते हैं, गर्मी में भी आते हैं और मौसम सरमा में तो हमेशा आते रहते हैं।
दोस्तों बैक साइड पे आप दोस्त स्वाद की पहाड़ियाँ देख सकते हैं जो बिल्कुल बर्फ़ से ढकी हुई है। तो आप दोस्तों को दिखाता हूँ। दोस्तों तो यकीनन ये लाग आप दोस्तों ने एंजॉय किया होगा। तो एक नई लाग के साथ फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए अपने प्यारे भाई ज़ीशान अहमद को इजाज़त दीजिए।